Hello everyone, welcome to Manure. Today in this video we will discuss about the mental ability and reasoning section, which is part of your MHBHCET 2020, and this section will play a very important role in your exam. So as we know, this exam contains the three section, which is the mental ability. It contains the 40 marks GK, it will be for 30 marks, and teacher aptitude test, which will be for 30 marks. And students who are planning to appear for the English medium, so one more paper they have to appear, ELCT, which will be for 50 marks. So especially in this video we will discuss about the mental ability, 40 marks ke liye jo aapke exams mein aayega, and very very important. So each and everything we will see, kya kya important topic hai reasoning section se, wo hum pura in details dekhenge, and what will be the weightage and where you have to focus. Okay, and one more information is there, here we started the online preparation batch which you can join to prepare your BHCET entrance, and this batch will be start from 26th April. So this batch will be for the online live preparation. So if you want to get a good marks in your exam, so it will be very beneficial for you, which is especially for the BEd student. Okay, for online class and online plus classroom classes ke liye, you can call on this number 8828581455, or you can visit our website. इस नंबर पे कॉल करके आपको सारे डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे रिगार्डिंग दिस ऑनलाइन बैच. सो फॉर एनी डाउट और क्वेरी यू कैन कॉल ऑन दिस नंबर. नाउ कम टू द इम्पॉर्टेंट टॉपिक फ्रॉम द रीजनिंग सेक्शन. सो लॉजिकल एंड एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग फ्रॉम वेयर विच कंटेन द एनोलॉजी, डायरेक्शन, कोडिंग डिकोडिंग, ऑड मैन आउट, ऑर्डर एंड रैंकिंग, सिलोजिज्म, ब्लर रिलेशन सीरीज, इनपुट एंड आउटपुट, क्यूब एंड डाइस, कोडेड एंड इनइक्वालिटी. सो दीज ऑल आर द सेक्शन. सो दीज टॉपिक्स फ्रॉम द लॉजिकल एंड एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग एंड वर्बल रीजनिंग से जो आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, स्टेटमेंट एंड आर्ग्यूमेंट, स्टेटमेंट एंड अजम्पशन, कोर्स ऑफ एक्शन, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन, कॉजेज एंड इफेक्ट, असेशन एंड रीजनिंग एंड इन्फ्योरेंस. सो वर्बल रीजनिंग से ये आपके सारे टॉपिक्स हैं. And if we will talk about the analytical reasoning, so linear arrangement most and most important, circular arrangement ये भी काफ़ी important है, and distribution सबसे ज़्यादा weightage इसी sections का रहने वाला है आपके exams में. After that we will see the which one is the most and most important topic from the reasoning section. So here you can see टॉर्चर सम टॉपिक विद हाईली वेटेज, जो टॉपिक आपको एग्जाम्स में काफी परेशान कर सकते हैं, बट दे विल गिव यू द मोर मार्क्स. अगर से इस पे आपने अच्छे से फोकस किया, डेफिनेटली यू विल गेट अ गुड मार्क्स. जो सबसे इंपॉर्टेंट है, ब्लड रिलेशन पे काफी अच्छा कमांड होना चाहिए. सीटिंग अरेंजमेंट, जो आपके पजल्स टाइप के क्वेश्चन आते हैं, वो सीटिंग अरेंजमेंट काफी अच्छा होना चाहिए. एटलीस्ट यू कैन एक्सपेक्ट 15 मार्क क्वेश्चन फ्रॉम दिस सेक्शन. आफ्टर दैट क्रिटिकल रीजनिंग एंड वर्बल रीजनिंग, इट्स ऑल्सो कंटेन द नियर बाई 10 मार्क्स. देन सिलोजिज्म विद द पॉसिबल केसेस. सो सिलोजिज्म से अगर से एक सेट भी आया ना, तो इट विल बी फॉर द 4 मार्क्स. तो काफी अच्छा आपको विद इन द 2 मिनट्स ये मार्क्स देके जाएगा. एंड कोडेड एंड इनइक्वालिटी, यहां से भी अगर से क्वेश्चन आया था, एटलीस्ट 4 to 5 मार्क के क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो. तो काफी इजिली विद इन द 2 मिनट्स ये दोनों टॉपिक आपको काफी अच्छे मार्क्स दे सकते हैं, जिसपे आपको प्रॉपरली फोकस करना है. सो प्रॉपर वे में प्रिपेयर करने के लिए एकदम प्रॉपर स्ट्रैटेजी के साथ आपको प्लानिंग करनी है, देन यू कैन गेट अ गुड मार्क्स इन योर एग्जाम. Okay, so again here is the information for online class and online plus classroom classes. So guys, this is the very right platform where you can start your BHCET entrance exam to get a good marks in your exam. So call on this number, or you can visit our website for more information regarding this exam. So I hope this video will be helpful for you to understand the मेंटल एबिलिटी जो आपके रीजनिंग सेक्शंस का है, क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और कहाँ से मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस फ्रेम होने वाले हैं. ओके गाइस, सो इफ यू हैव एनी डाउट और क्वेरी, सो यू कैन आस्क इन कमेंट बॉक्स. आई विल ट्राई माय बेस्ट टू रिप्लाई यू. सी यू इन नेक्स्ट सेशन विथ न्यू टॉपिक्स. थैंक यू.